तो आप गाड़ियों के ज़रिए से आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, वैसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमारा नंबर नोट कर लें 0545762704, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर भी है और नॉर्मल नंबर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अजमान यूई के अंदर हमारा जो कि शॉप है गिरा ज़हरा अल साहल, तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी कंडीशन के अंदर हमारे यहाँ सर्विस दी जाती है गाड़ियों की। तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी कंडीशन के अंदर हमारे यहाँ गाड़ियाँ तैयार होती हैं, आप देख सकते हैं। जो कि इसको अभी लेकर फाइनली जो कि कंप्लीट हो रहा है, लास्ट जो कि इसका प्रोसीजर था तो अभी फाइनली गाइस, तो जैसे कि अभी फाइनली इसको मैट ब्लैक जो कि इसका पेंट बिल्कुल खलास हो चुका है, तो अभी ब्लैक को स्टार्ट जो कि इसको अभी लेकर फाइनली जो कि कंप्लीट हो रहा है, लास्ट जो कि इसका प्रोसीजर था तो अभी फाइनली कंप्लीट होने जा रहा है। अब देखते हैं मोहम्मद रिजवान साहब पेंटर साहब लगे हुए हैं माशाल्लाह। तो जैसे कि माशाल्लाह हमारे पास एक गाड़ी आया था, तो बिल्कुल नीट एंड कंप्लीट जो कि गाड़ी तैयार हो चुका है। तो मैं आपको गाड़ी का रिव्यू और विज़िट कराने लगा हूँ। माशाल्लाह बिल्कुल कंप्लीट और नीट एंड कंप्लीट देख सकते हैं क्या लुकिंग है यार। जो कि इसके अंदर ये जो साइड मिलर था हमने इसको थोड़ा सिल्वर किया है, डिज़ाइनिंग नया डाल दिया, हमने बोला थोड़ा सा लुकिंग हो जाएगा। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं क्या नीट एंड कंप्लीट जो कि ब्लैक पर्ल पेंट है, आप देख सकते हैं माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त बहुत ही अच्छी कंडीशन के अंदर जो कि गाड़ी तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं फुल लोडेड एंड गाड़ी माशाल्लाह ज़बरदस्त, आप देख सकते हैं भाईजान। तो जिस भाई ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जो कि हमारी हर वीडियो आपके तक बआसानी जो कि पहुंचती रहे। तो माशाल्लाह तो आप गाड़ियों के ज़रिए से आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, वैसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमारा नंबर नोट कर लें 0545762704, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर भी है और नॉर्मल नंबर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अजमान यूई के अंदर हमारा जो कि शॉप है गिरा ज़हरा अल साहल, तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी कंडीशन के अंदर हमारे यहाँ सर्विस दी जाती है गाड़ियों की। तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी कंडीशन के अंदर हमारे यहाँ गाड़ियाँ तैयार होती हैं, आप देख सकते हैं। तो माशाल्लाह बहुत ही अमेजिंग जो कि बिल्कुल नीट एंड कंप्लीट जो कि गाड़ी तैयार हो चुकी है।